तो कैसे में पलटा ली इनने। अरे यार ट्राली पलटा के बेटे भैया लेबर से मक्का तोड़वाई और यहाँ के वहाँ की यहाँ करके ट्राली पलटा ली है इनने तो। ले भाई शुरुआत में ही शुरू घटना, क्या पता कौन सा शनि चल रहा है वो बंदे के साथ में। अपन तो ये चले अपने काम से ट्राली लाओ और मक्का ले जाओ।